तुमसे ही शुरू और तुम पर ही खत्म, तुमसे ही शुरू और तुम पर ही खत्म, मेरी ये कहानी है। ना चाहते हुए भी, ना चाहते हुए भी मुझे सुनानी मेरी दिल की रुबानी है। तू वो खूबसूरत चांद है मेरा, तू वो खूबसूरत चांद है मेरा, जिसे मैं रोज देखना चाहती हूँ और हर लम्हा हर जिंदगी मैं तेरे साथ गुजारना चाहती हूँ, तेरे साथ गुजारना चाहती हूँ। बहुत करती हूँ तुझसे प्यार, बहुत करती हूँ तुझसे प्यार, इसलिए शायद उन सब चीजों को इसलिए शायद उन सब चीजों को तेरे बाद देखना चाहती हूँ। इसलिए कहती हूँ तू वो खूबसूरत जान है मेरा, जिसे मैं रोज देखना चाहती हूँ, जिसे मैं रोज देखना चाहती हूँ। बेसिकली एक सिलसिला है और एक प्यारी सी थिंकिंग है जो मैं अपने लफ्जों में बयां करना चाहूंगी। मेरी तू वो फेवरेट किताब है, मेरी तू वो फेवरेट किताब है, जिसे मैं रोज पढ़ना चाहती हूँ और उन हर पन्नों को बार बार पलटना चाहती हूँ, उन पन्नों को बार बार पलटना चाहती हूँ, पर शुरुआत किसी एक पन्ने से करना चाहती हूँ। लेकिन हाँ, वो पन्ना शुरू करने से पहले ये कहना चाहती हूँ, ना रोना आप सब मेरी इस दिल लगी पर, ना रोना आप सब मेरी इस दिल लगी पर, क्योंकि मेरा काम है आपके चेहरों पर मुस्कुराहट लाना, आंसू नहीं। वो शुरू करते हैं। मैं वो लड़की थी जो अपने ही ख्यालों में गुम रहती थी, मैं वो लड़की थी जो अपने ही ख्यालों में गुम रहती थी, किसी से कोई वास्ता नहीं दूर दूर तक, पर हाँ दोस्ती निभाने में नंबर वन रहती थी और अपने आप से ही प्यार किया करती थी, अपने आप से ही प्यार किया करती थी। सोचा ना था कोई पसंद आएगा कभी, सोचा ना था कोई पसंद आएगा कभी, इसलिए शायद किसी और को खुद से ज्यादा पसंद किया करती थी और किसी और से दिल लगा बैठी थी। तो हमारे रिश्ते की शुरुआत कुछ इस कदर होती है, गौर से सुनिएगा। ये सिलसिला तब शुरू होता है जब हम दोस्त हुआ करते थे, और वो दोस्ती कब प्यार में तब्दील हो गई पता ही नहीं चला। उस दोस्ती में सब था, शरारत, बचपन, लड़ाइयाँ, झगड़े, चीखना चिल्लाना, सब कुछ। और जब वो दिन आए, जब एहसास हुआ, फिर प्यार हुआ, फिर प्यार का इजहार हुआ, एक बार नहीं बार बार हुआ, फिर मुंह से दो लफ्ज निकले और वो दो लफ्ज अल्फाज में तब्दील हो गए, और वो दो लफ्ज थे, मुझे तुमसे मोहब्बत है। और उन दो लफ्जों ने बदल दी मेरी जिंदगी की कहानी। आपने बहुत सी लव स्टोरी सुनी होंगी, बट मेरी थोड़ी अलग थी। मैं नहीं थी, वो नहीं थे, और वो और मैं हम नहीं थे और ना कभी बन सकते थे। मेरी एक चाहत है मन में जो मैं बयां करना चाहूंगी, लोगों के ना चाहते हुए भी मैं तेरी और सिर्फ तेरी बनना चाहूंगी। मुझे कोई शिकायत नहीं होगी तुझसे, लेकिन बस अब मैं तेरे ही गले लगकर रोना चाहूंगी। कि क्या हुआ हम एक नहीं हो सकते, जब तक साथ हैं एक दूसरे को समझ तो सकते हैं। जरूरी नहीं कि मोहब्बत मुकम्मल की जाए, हम एक उम्मीद का धागा पिरो तो सकते हैं। मैं वो दिन याद कर कर रो रही थी और सोच रही थी कि क्या होगा उस दिन, पर साथ ही अपने दिल को तसल्ली पर तसल्ली दी जा रही थी और कही जा रही थी, ऑल इज वेल। वो दिन और वो मंजर किसी जहन्नुम से कम ना था, पर फिर भी वो दिन मेरे लिए एक चांदनी से कम ना था, क्योंकि उस दिन तुम्हारी खुशी की दूसरी शुरुआत थी। बुरा लग रहा था, पर तुम्हारी खुशी के आगे ये कुछ ना था। उस दिन वो लम्हा बहुत प्यारा था, क्योंकि शादी का कार्ड पसंद करने आखिरकार मुझे ही जाना था। उसके घर वालों को लाल रंग पसंद था और उस लाल रंग से मुझे मेरी कहानी याद आ गई। वो कहानी और तारीफ थी मेरे उन होठों की, जब वो कहा करते थे, तुम पर लाल रंग खिलता है। पर उस लम्हे के साथ मुझे मेरी यादें चूर चूर होती नजर आ रही थी। आखिर उसकी फैमिली को कार्ड पसंद आ ही गया, लेकिन मेरा हाल दिल कुछ यूं था जैसे किसी पौधे को पानी की तलब हो और वो रो रहा हो। लेकिन उसी के साथ शादी की तामझाम चलते रहे, मेहंदी, संगीत और नाच गाना सब धीरे धीरे बीतता ही जा रहा था, और इसी के साथ मेरे दिल धक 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 बोले जा रहा था।
पूरे 15 दिन बीत गए। आज वो दिन था जब वो किसी और का होने जा रहा था और इसी के साथ वो मुझे आखिरी बार, बस आखिरी बार उसके लफ्जों में आई लव यू कहने जा रहा था। आज वो दिन था, दिन भर से ढोल नगाड़े जोर जोर से मेरे कानों में गूंज रहे थे और जैसे मानो वो मुझसे ये कह रहे हों, उठ जा बावरी, तेरे यार की शादी है। और इसी के साथ कैसे अर्ज करूँ मैं अपनी उस दिन की खूबसूरती को। उस दिन तो मानो मैं पूरी सफ़ेद चांद लग रही थी, ना हटे उसकी नज़रें ऐसी नाकाम कोशिशें में बार बार कर रही थी। मैं वो सफ़ेद परी लग रही थी जो अक्सर सबके ख्वाबों में आया करती है और आंखें खुलते ही फुर्र हो जाया करती हैं। उस दिन मैंने उसकी चाहत का वो रंग ओढ़ रखा था जो शायद उसे काफ़ी पसंद था। वो सफ़ेद रंग उसके दिल को छूता था और वो सफ़ेद रंग के लहंगे के साथ मैंने गोल्डन दुपट्टा ओढ़ रखा था। उस दिन का लिबास कुछ मेरे हुस्न को और हसीन बना रहा था। मेरी वो खुली और हसीन जुल्फें जिसे वो अपने हाथों से सवारता था, आज वो मुझे बार बार तंग कर रही थी और कह रही थी कि बावरी, तेरा चांद आने वाला है, बुला ले उसे और बोल दे मेरी जुल्फों को जो तलब तूने लगाई है तुम इसे अब पूरा करो। और जिद कर रही थी बुला लो अपने यार को। मैंने हंसकर कहा, अब मेरा यार कहाँ? वो किसी का हमराज बनने जा रहा है। अब इस बावरी का प्यार का रंग कहाँ? उस पर तो किसी और का रंग छा रहा है। तो वो मंजर में मेरी खूबसूरती मुझ पर ही कह ढा रही थी और मेरी जवानी को आग तो सिर्फ मेरी वो लाल रंग वाली लिपस्टिक लगा रही थी। फिर वो ढोल की बार बार गूंज मेरे उन झुमकों को लहराने पर मजबूर कर रही थी और मेरी वो चूड़ियाँ खनखन कर रही थी, मुझे उससे जुड़े हर लम्हे की याद दिला रही थी। और एक यही कारण था कि मुझे मेरी खूबसूरती ही कहर ढा रही थी, मुझ पर मेरी खूबसूरती ही कहर ढा रही थी। अर्ज क्या है, ध्यान से सुनिएगा। खुशियां ही खुशियां थी मेरे साथ, सब नाच रहे थे, झूम रहे थे, घूम रहे थे और उन्हीं में मिली एक चाशनी की तरह एक लड़की थी जो अपने ही मजे में नाच रही थी। ना किसी से शर्म, ना किसी से हया, मदहोश होकर वो नाच रही थी। वो महफिल बारात की महफिल थी जिसमें वो झूम रही थी और ना चाहते हुए भी वो मेरे आंसू बार बार उसकी उंगलियों से पोंछ रही थी। और उस राज पर से पर्दा हटाना चाहूँगी, प्लीज़ ज़रा गौर से सुनिएगा, कि दबे पैरों के साथ मैं चुपके चुपके मेरी ही धुन में एक कमरे की तरफ चले जा रही थी और मेरे पैरों की पायल छन छन करती हुई शोर मचा रही थी और अपने हौसलों के साथ चले जा रही थी। एक अजीब सी घबराहट थी दिल में और जुनून था, वो जुनून जो उसने दिलाया था और वो जज्बा जो मैं दिला रही थी। अब वो आखिरी लम्हा था जिसे मैं जीना चाहती थी। सुनिएगा अर्ज क्या है, बस आखिरी तमन्ना है मेरे दिल की जिसे मैं पूरा करना चाहती हूँ। वो होठ जो होठ किसी और के होने जा रहे हैं, बस उसे एक बार मैं अपना बनाना चाहती हूँ। और ना चाहते हुए भी तेरी बाहों में लिपटकर जी भर के रोना चाहती हूँ और आंसू पोंछकर तुझे सहरा पिनाकर एक प्यारा सा अलविदा कहना चाहती हूँ। और उसी खुशी से तुझे वही बचपने के साथ तुझे वो खरगोश वाले चेहरे बनाकर भेजना चाहती हूँ। Thank you.